गम तो सब के हिस्से में होता है दोस्त बस फर्क या है कि कोई बताता है तो कोई छुपाता है मेरी फितरत जान लो जरूरत से ज्यादा मुझसे जुका नहीं जाता और जहां जरूरत नहीं मेरी वहां मुझसे रुका नहीं जाता जो समय बचाते हैं वो धन बचाते हैं बचाया हुआ धन कमाये हुए धन के बरावर होता है प्रेम ने मिर्तिव से कहा मुझे सब चाहते हैं तुझसे सब नफरत क्यों करते हैं मिर्तिव ने कहा तू एक छल है और मैं एक सत्य हूँ और सत्य हमेशा करवा होता है इत्र, मित्र और चरित्र किसी के पहचान के मोताज नहीं होते यह चारों अपना परिचय खुद देते हैं जिन्दगी में अपने पन का पौधा लगाने से पहले जमीन परक लेना हर एक मिट्टी की फित्रत में वफा नहीं होती किसी मुर्ख बैक्ती की पहचान उसके बाद चीत से होती है और बुद्धिमान बैक्ती की पहचान उसके मौन रहने से होती है जिन्दगी तुझ से हर कदम पर समझाता क्यों किया जाए सौक जीने का है मगर इतना भी नहीं कि मरमर कर जिया जाए किसी पिता ने बहुत खुबसुरत बात कही किसी ने सोना, किसी ने चांदी, किसी ने सारी दौलत ही दे दी हमने उनका घर बसाने के लिए अपने घर की रौनक ही दे दी आसानी से मिलने वाली हर वो चीज हमेशा तक नहीं रहती जो हमेशा तक रहती है वो आसानी से नहीं मिलती सिक्षा हमें अंगूठे के निसान से हस्ताक्षर तक ले गई टेकनलोजी हमें हस्ताक्षर से अंगूठे के निसान पर ले आई जिस पडिवार का मुखिया ही अन्याय पर विश्म पितामा की तरह मौन रहे तो उस पडिवार में महाभारत का स्रिजन तय है धाक उसकी सैकड़ों पे थी गिंती भी उसकी सहर के बड़े बड़ों में थी दफन वो केवल छो फीट के गड़े में हुआ जबकि जमीन उसके नाम तो कई एकड़ों में थी एक धोके से भी हिल जाती है जमीन एतबार की जिन्दगी तबा करने के लिए भुकंप का आना जरूरी नहीं चाहे फेरे ले लो या कहो कबूल है अगर दिल में प्यार नहीं तो सब फिजूल है उसे मस्जिद बनानी है इसे मंदिर बनाना है मुझे बस एक चिंता है कैसे अपना घर चलाना है लोहे को कोई नश्ट नहीं कर सकता बस उसका जंग उसे नश्ट करता है इसी तरह इंसान को भी कोई और नहीं उसका अभिमान नश्ट करता है संगीत सुनकर ज्ञान नहीं मिलता, मंदिर जाकर भगवान नहीं मिलता, पत्थर तो इसलिए पूझते हैं लोग, क्योंकि विश्वास के लायक इनसान नहीं मिलता यदि कोई व्यक्ती आपको गुस्सा दिलाने में काम्याब हो जाए, तब आप समझ लेना कि आप उसके हाथों की कठपुतली बन चुके हो अच्छे ने अच्छा जाना मुझे, बुड़े ने बुड़ा जाना मुझे, जिसकी जैसी सोच थी, उसने उतना ही पहचाना मुझे बहुत मतलवी है आज कल के लोग, पहले पास आते हैं, फिर आदत बन जाते हैं, और फिर छोड़ कर चले जाते हैं जो व्यक्ति सक्ति नौ होते हुए भी मन से हार नहीं मानता उसको दुनिया की कोई भी ताकत हरा नहीं सकती है खेल किस्मत का है सारा कोई बटर लगा कर खाता है कोई सूखी ही चबाता है कोई हर रोज इससे मिल भी नहीं पाता है दुनिया में सब से कड़वी चीज इंसान की जुबान है, दारू और कड़ेला तो खामखा बदनाम है भूल होना प्रकिर्ती है, भूल को मान लेना संस्कृती है और भूल को सुधार लेना ही प्रगती है भड़ी हुई जेव आपको कई गलत रास्टों पर ले जा सकती है, लेकिन खाली जेव आपको जिन्दगी के कई मतलब समझाती है इस्वर की न्याय की चक्की थोड़ी धीमी जरूर चलती है, पर पिस्ती बहुत बाड़ीक है तेवर और जेवर बहुत संभाल कर रखने की चीज है, यूही बात बात में सब को दिखाई नहीं जाती जगा जगा रुपकर संभलते क्यूं हो, इतना ड़ते हो तो मंजिल के लिए निकलते क्यूं हो कदर करनी है तो जीते जी करो, अर्थी उठाते वक्त तो नपरत करने वाले भी रो परते हैं जिन्दगी में अक्सर ऐसा होता है, हम जिनके साथ के लिए तरस्ते हैं, वो किसी और को खुश करने में ब्यास्त रहते हैं जिसमें नुकसान सहने की ताकत हो, वही मुनाफ़ा कमा सकता है, फिर चाहे वो कारोबार हो या फिर रिष्टे जिसकी गलतियों से भी मैंने रिष्टा निभाया है, उसने बार-बार मुझे फालतू होने का एहसास दिलाया है दूसरों के घड़ जाकर पंचायती वही करते हैं, जिने खुद के घड़ में कोई इज्जत नहीं मिलती जो इनसान दूसरों को हमेशा सक्की निगा से देखता है, वो हकीकत में अपनी ही उड़ायों को दूसरों में तलास रहा होता है बात संसकार और आदर की गोति है, वरना जो सुन सकता है, वो सुना भी सकता है जूटे वैक्ती की उची आवाज सच्चे वैक्ती को चुप करवा देती है, लेकिन सच्चे वैक्ती का मौन जूटे वैक्ती की जड़े हिला देती है अजीब सी दुनिया है दोस्त, नजड यहां आदमी की खड़ाव है और घूंगट औरत से करवाते हैं अंकार में तीन गए, धन, वैभाव और वंस, ना मानो तो देखलो, रावन, कोडव, कंस